हेलो व्हाट्सअप गाइस, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं फुल मस्ती। तो आज मैं आपको एक ऐसे हीरो के बारे में बताऊंगा जिसे देख के सलमान खान, शाहरुख खान, आमिर खान को भूल जाएंगे आप। तो बिना गाली दिए चल गुरु हो जा शुरू। वो देखो कोई चूतिया छत पे आ रहा है। तो ये है हमारा हीरो आलम, जिसके पीछे लड़कियों की लाइन लगी है। ध्यान से देखो इस शकल को, इसका नाम है चुतिया। हा हा हा। वाह, फैन हो तो ऐसा, छाती पे ऑटोग्राफ। वाह, क्या हुआ? मैं मुट नहीं मर रहा था, ताली बजा रहा था यार। तो मैंने अपनी जिंदगी में बहुत सारा चुतिया देखा है, लेकिन इसके जैसा चुतिया नहीं देखा। इसको छोड़ता हूँ और हीरो आलम पे आता हूँ। बहनचोद। तो ये लड़की इस फोटो को जूम करके देख रहा है। आहा। तो आप लोगों ने गुलाबी आंखें गाना सुना है, लेकिन गुलाबी गाल ये गाना नहीं सुना है। तो अगर आपको गुलाबी गाल गाना सुनना है तो YouTube पे सर्च करो, शायद हीरो आलम के लिए कोई गा दिया होगा। হ্যালো হ্যালো বাবু, কিসে বাবু? হ্যাঁ, এতবার ফোন দিচ্ছিস কিসের জন্য? তুমি রাগ করছো? মানে ব্রেকআপ? ব্রেকআপ মানে কিন্তু কেন? তুমি হিরো আলমের মতো একটু স্মার্ট না। ও কত স্মার্ট। তুমি হিরো আলমের মতো একটু স্মার্ट না। अरे वाह, इस लड़की ने अपना बॉयफ्रेंड से ब्रेकअप कर लिया हीरो आलम की वजह से। शाबाश शाबाश शाबाश। तुम लोगों का कितना गंदा ख्याल हो गया है, फिर से सोच रहे हो। ताली बजा रहा था यार। उस लड़की ने अपने बॉयफ्रेंड से इसलिए ब्रेकअप कर लिया कि ये ज़्यादा स्मार्ट है। না না আলম, ছেড়ে দে শয়তান, ছেড়ে দে তোরা আমার। अबे चाकू को दे। चाकू को पकड़ के लड़की ने डांस भी कर दिया, लेकिन उसका हाथ थोड़ा सा भी कटा नहीं। जादुई चाकू। তাই এই দুনিয়ায় বেঁচে থাকা তোর আর কোনো অধিকার নেই আলম। इस इंसान का दांत देखो, आपको क्या लगता है कि ये इस दुनिया का है? अरे वाह, इसने तो धरती हिला दिया। तारक मेहता का पोपटलाल हमेशा बोलता है दुनिया हिला दूंगा, दुनिया हिला दूंगा, लेकिन वो हिला नहीं पाया, तो इसने हिला दिया। नहीं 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 नहीं, लड़ते हुए सेल्फी कौन लेता है यार। और शक्ल तो देखो, लगता है पॉटी कर रहा है और लूज मोशन हो रहा है इसको। इसे देख के ना मुझे कुछ करने की जी कर रहा है, क्या करूँ यार। ताली बजा रहा था यार। इसका मुंह में कोई कुछ डाल दो नहीं तो ये मुंह बंद नहीं करेगा। इसका ऐसा मुंह देख के मेरा 2 इंच छोटा हो गया। इसको चाकू मारा गया है, लेकिन पता ही नहीं चल रहा है कि हंस रहा है या रो रहा है या दुखी है या मजे में है। तू क्या है तू? तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड कमेंट कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन को प्यार से दबाइए। तो बाय।